now discuss something about human heart. Heart. An organ which consistently, continuously pumps blood to your body, for your body. जैसे मैंने बताया था कि human heart is hollow and our human heart is muscular organ. Under the breast bone and between the lungs. The position of human heart is under the breast bone and in between the lungs. अगर आप ध्यान से देखेंगे तो the human heart obviously lies in where? It lies in the thoracic cavity. This one is the thoracic cavity. This one is the abdomen. And this one is the thoracic cavity. जैसे मैंने आपको बताया था कि आमतौर पे ये धारणा है कि it lies to the left of the midline of the thoracic cavity. Clear? मतलब अगर मैं बोलूं कि मेरा heart ना right में है ना left में, but it lies in the midline towards the left side. Clear? यह heart का एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो left की तरफ है. Clear? इसलिए आपने देखा होगा कि mostly आप बोलते हैं कि जो एक चीज नोटिस करते हैं कि ये कहना बिल्कुल गलत है कि heart is in the center. जितने बड़े आपके उल्टे हाथ की मुट्ठी है इतना ही बड़ा आपका heart है. If you can fold it like this, clear? Then you can see your heart. Clear? Completely doing love and down. जैसा मैंने आपको बताया था. Clear? Right? And अगर आप heart के बारे में देखेंगे 12 cm in length. Note करेंगे 12 cm in length and 9 cm in width. Clear? 12 cm in length and 9 cm in width. If you will see the human heart. So it is 12 cm in length and 9 cm in width. That is what you commonly call as human heart. Agar weight of human heart ke bare mein dekhe, to it is average 300 gram males mein hota hai aur 250 gram females mein hota hai. To females mein jo human heart hai uska weight kam hota hai. 300 grams in males and 250 grams in female. मतलब वो बोलते हैं females का जो heart है वो एक पाव के आसपास का. Clear? Right? और males का heart जो है वो थोड़ा सा बड़ा है. This is also one of the reason. Clear? Right? तो you can see, you know, क्योंकि heartbeat जो है, देखो मैं एक concept बता रहा हूँ. Heartbeat is strongest near the tip. That is why many people, अधिकतर लोग ये सोचते हैं कि heart तो left side है. नहीं, ऐसा नहीं है. Heart is not on left side. Clear? मतलब left side की तरफ नहीं है. But you will find कि maximum जो portion है heart का वो towards the left side. Yes. In fact, heart एक remarkable organ है क्योंकि heart आपकी पूरी life में continuously blood को pump करता है. No doubt. We accept this point. Clear? Right? And कितनी beats होनी चाहिए per minute? 72 80 times a minute. That's the beat of the heart. So how much it is? 72 80 times per minute. Average adult human heart, it beats 72 80 times per minute. Is this clear? Right? है ना? और heart contract करता, expand करता, and it pumps blood into the arteries. It pumps blood into the arteries. जैसा मैंने आपको बताया था. अब heart को हम, this is the human heart. We will now study this human heart very, very systematically. The first is, we talk about this layer, this whole layer of the heart is known as pericardium, filled with a fluid which acts as a shock absorber or protective fluid, which is called as pericardial fluid. The first thing we will study is, heart ek double walled sac mein enclosed rehta hai. This double walled sac in which the heart is enclosed is commonly called as pericardium. What it is commonly called as? Pericardium. It is made up of fibrous thin inner layer. It is made up of
फाइब्रस थिन इनर लेयर, और इनके बीच में जो बहुत थोड़ा सा पतला सा नैरो स्पेस होता है, दिस नैरो स्पेस इज फिल्ड विद पेरिकार्डियल फ्लूइड और कैविटी। क्लियर? इसमें पेरिकार्डियल कैविटी होती है जिसमें भरा होता है पेरिकार्डियल फ्लूइड। दिस फ्लूइड इट एक्ट्स नॉट ओनली एज अ लुब्रिकेंट, बट मैंने अभी आपको ये भी बताया कि ये शॉक एब्जॉर्बर्स का भी काम करता है। क्लियर? और फ्रिक्शन को भी ये पेरिकार्डियल फ्लूइड जो है वो रिड्यूस करता है। हमने अब तक पेरिकार्डियल फ्लूइड के बारे में पढ़ा था दैट इट एक्ट्स एज शॉक एब्जॉर्बर, बट इट ऑल्सो रिड्यूसेज द फ्रिक्शन बिटवीन द वॉल्स ऑफ द हार्ट। क्लियर? इसके बाद हार्ट को थोड़ा सा एक्सटर्नली देख लेते हैं। लेट अस सी दिस होल हार्ट एक्सटर्नली। वी ऑल नो ह्यूमन हार्ट इज मेड अप ऑफ फोर चैम्बर्स, टू अपर चैम्बर्स ऑरिकल एंड टू लोअर चैम्बर्स वेंट्रिकल। इज दिस क्लियर? राइट, ऑरिकल्स दे आर थिन एंड वेंट्रिकल्स दे आर थिक। ऑरिकल्स पतले होते हैं, वेंट्रिकल्स जो है वह मोटे होते हैं, थोड़े से थिक होते हैं। क्लियर? राइट, देखिए वेंट्रिकल्स कोनिकल एंड की तरफ है हार्ट के, और ऑरिकल्स कहाँ है? ऊपर एक्सटीरियर एंड इन द स्टार्टिंग एंड। क्लियर? ब्रॉडर एंड में। क्लियर? एंड यू विल फाइंड इसमें आपको कहीं पे कोरोनरी सल्कस दिखाई दे रहा है? Yes, कहाँ दिखाई दे रहा है? वेयर? एज यू कैन सी हियर यू हैव एंटीरियर वेंट्रिकुलर सल्कस एंड इन द सेम टाइम you will have the same over this side also, you have this coronary sulcus. So this sulcus, that is anterioventricular end, coronary sulcus, jaise maine aapko bataya tha, it's a transverse groove. Matlab auricles aur ventricles ke beech mein jo groove present hai, gadda jaisa jo present hai, that is commonly called as coronary sulcus. What it is commonly called as? Coronary sulcus. Clear? Aur do alag alag hai anterior वेंट्रिकुलर और एक पोस्टीरियो वेंट्रिकुलर सल्कस, ये भी दोनों इसमें प्रेजेंट है। ऑरिकल्स की सबसे पहले बात करेंगे, वी विल फर्स्ट टॉक अबाउट ऑरिकल्स। ऑरिकल्स दे फॉर्म अ स्मॉल अपर पार्ट ऑफ द हार्ट। व्हाट डू द ऑरिकल्स? दे फॉर्म स्मॉल अपर पार्ट ऑफ द हार्ट, दीज आर एक्चुअली कॉल्ड एज द ऑरिकल्स। क्लियर? इन दोनों के वॉल्स मैंने अभी बताया कि दे हैव थिन वॉल्स, पतले वॉल्स होते हैं। What do they have? Thin walls. एक चीज जान के आपको ताज्जुब होगा और याद रखेंगे, जो लेफ्ट ऑरिकल है, कौन सा पत्ते बताया? लेफ्ट ऑरिकल। ये लेफ्ट ऑरिकल आपके राइट ऑरिकल से छोटा है। लेफ्ट ऑरिकल, इसको याद रखना है, rather you must pen it down that left auricle is smaller than right auricle. Clear? Right auricle एक चैम्बर है, और जैसा मैंने आपको बताया था कि ऑरिकल शब्द इसका नाम इसलिए भी बना क्योंकि ये कुत्ते के कान जैसे दिखता है। यस, इट रिजेंबल्स द शेप ऑफ अ डॉग एंड दैट इज व्हाई दीज आर नेम्ड एज द वी यूज अ वर्ड ऑरिकल। क्लियर? वी यूज अ वर्ड व्हाट यू राइटली कॉल एज ऑरिकल। क्लियर? तो जैसे मैंने आपको बताया कि हर एट्रियम में एक अपेंडेज होता है, उसको हम ऑरिकल बोलते हैं। बहुत सारी बुक्स में मैंने ये रिसर्च करके पढ़ा कि ऑरिकल और एट्रिया दे आर द सेम। नो, ऑरिकल इज एन अपेंडेज विच इज फाउंड ओवर द ऑरिकल एंड इट इज डॉग शेप्ड, दैट इज व्हाई इट इज नेम्ड एज ऑरिकल। अब इन दोनों का काम हम सबको मालूम है कि राइट ऑरिकल और लेफ्ट ऑरिकल, इनका एक ही मेन फंक्शन है, दे रिसीव ब्लड फ्रॉम द डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द बॉडी। What do they do? These auricles, they receive blood from the different parts of the body. जैसा मैंने आपको पहले ही बताया कि ये body के अलग अलग parts से blood को receive करते हैं. Is this clear? Right auricle क्या receive करता है? It receives the deoxygenated blood from all the parts of the body. It receives the deoxygenated blood from all the parts of the body. क्लियर? लेकिन ये एक ही जगह से ब्लड रिसीव नहीं करता, कहां से? फ्रॉम द लंग्स। इट रिसीव्स डीऑक्सीजनेटेड ब्लड एक्सेप्ट लंग्स। व्हाट एक्सेप्ट? लंग्स। तो राइट ऑरिकल इट रिसीव्स पूरी बॉडी से ब्लड रिसीव करता है, केवल एक ही जगह से रिसीव नहीं करता, एंड दैट इज व्हाट यू राइटली कॉल एज लंग्स। क्लियर? राइट, है ना? और ये कहां से रिसीव करता है? थ्रू सुपीरियर वीना कावा। देखिए राइट ऑरिकल में ब्लड कहां से आ रहा है?
through superior vena cava and through inferior vena cava. From these two chambers, the blood is received into the right auricle, that is superior vena cava and inferior vena cava, as I told you about this. Is this clear? Right or left auricle, blood ko kahan pump karte hain? Ye dono blood ko kahan pump karte hain? Right ventricle and left ventricle. Ye to tha auricles ke bare mein. Next we will see about ventricles. Clear? अब हम वेंट्रिकल्स के बारे में बात करेंगे. As I told you, the ventricles they form lower part of the heart. Ventricles जो हैं वो lower part of the heart को बनाते हैं. We have right ventricle and we have left ventricle. जैसा मैंने आपको बताया था. Clear? Right? लेकिन ये तो thick होता है और ये thin होता है. शुरू में मैंने बताया था. लेकिन इसमें भी एक difference है. इसमें भी एक exception है. And what is that? याद रखेंगे अगर इसको माइंड में रखें तो द वॉल्स ऑफ राइट वेंट्रिकल, ये जो वॉल्स ऑफ राइट वेंट्रिकल है ये थिनर है इसके कंपैरिजन में. ये ज्यादा मोटा है और ये कम मोटा है. तो राइट वेंट्रिकल इज थिनर, वॉल्स ऑफ राइट वेंट्रिकल इज थिनर एज कंपेयर टू द वॉल्स ऑफ द लेफ्ट वेंट्रिकल. क्लियर? जैसे मैंने आपको इस बारे में बताया था. क्लियर? लेफ्ट वेंट्रिकल जो है अगर आप देखेंगे ये लॉन्गर है, लेकिन राइट वेंट्रिकल अगर आप देखेंगे तो नैरोअर है. लेफ्ट वेंट्रिकल इज व्हाट? लॉन्गर एंड नैरोअर देन द राइट वेंट्रिकल. ये लॉन्गर भी है और नैरोअर भी है. किसके कंपैरिजन में? एज कंपेयर टू दैट ऑफ द राइट वेंट्रिकल. क्लियर? राइट है ना? तो याद रखेंगे लेफ्ट वेंट्रिकल के जो वॉल्स हैं 3 times थिकर है. लेफ्ट वेंट्रिकल के जो वॉल्स हैं वो 3 गुना मोटे हैं किसके कंपैरिजन में? राइट वेंट्रिकल. इसके बारे में जैसे मैंने आपको बताया था कि यू मस्ट रिमेंबर, ठीक है, ये आपको अपने माइंड में याद रखना है. लेफ्ट और राइट, आपने इसमें पल्मोनरी आर्टरी दिखाई दे रहा होगा. कैन यू सी द लेफ्ट एज वेल एज यू हैव द पल्मोनरी लेफ्ट आर्टरी एंड इन द सेम वे वी हैव द पल्मोनरी राइट आर्टरी. अगर आप देखेंगे यू कैन सी हियर, तो ये दोनों पल्मोनरी आर्टरीज दोनों को अगर आप देखेंगे तो ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड सप्लाई करते हैं. व्हाट डू दे सप्लाई? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड. इज दिस क्लियर? एंड द लेफ्ट वेंट्रिकल, देखिएगा लेफ्ट वेंट्रिकल कहां से कहां जा रहा है? इट गिव्स राइज टू एओर्टा. द लेफ्ट वेंट्रिकल इट गिव्स राइज टू व्हाट? इट गिव्स राइज टू एओर्टा. ठीक है, एओर्टा 3 पार्ट में डिवाइडेड है. कौन कौन से 3 पार्ट देखते हैं? Aorta is divided into कौन कौन से 3 पार्ट कोई बता सकता है? What are these 3 parts? One is the aortic arc, जैसे मैंने आपको बताया था, ascending aorta and descending aorta. You can see this one is the descending aorta. Can you see here? Then you have the aortic arc and then after you have the ascending aorta from this side. You can see this one is, this side is, this one is the ascending aorta. तो aorta is divided into 3 parts, ascending aorta, aortic arc and then after descending aorta. इस चीज को आपको याद रखना है. You have to keep in this mind. Clear? इसी तरीके से arc of aorta से you can see one artery is given is rising, that is known as brachiocephalic artery. What it is known as? ये aorta से ही निकल रहा है, इसको क्या बोलते हैं? Brachiocephalic artery. As you can see here. Clear? Now see here, oxygenated blood arteries में supply होता है through the ascending aorta and then after this blood is supplied to the heart. अब internally अगर हम human heart को देखें तो human heart is how many chambered? 4 chambered. And what are these 4 chambered? 2 auricles and 2 ventricles. We have 2 auricles and 2 ventricles. और सबसे बड़ी बात ये भी है, अगर आप इसमें देखोगे तो यू विल फाइंड कि दे बोथ आर सेपरेटेड. वन साइड वी हैव द ऑक्सीजनेटेड ब्लड एंड अदर साइड वी हैव द डीऑक्सीजनेटेड ब्लड. क्लियर? अब हम नेक्स्ट क्लास में थोड़ा सा इनके इंटरनल स्ट्रक्चर्स और बाकी के वॉल्स वगैरह के बारे में बात करेंगे. थैंक यू.